अच्छा जी, अभी ये देखें पिंक में लगाया, ठीक है। ये देखें बीफ कर रहा है। और यहाँ पे देखें ये मैं पिन मैंने आगे वाली पे लगाया, और मतलब कि दोनों वायरें जो ब्रेक स्विच से आ रही हैं वो दोनों यहाँ पे सही बोल रही हैं, ठीक है। ये वायरिंग का भी कंफर्म हो गया, वायरिंग भी हमारी ठीक हो गई, दोनों करंटें भी आ रही हैं और ग्राउंड भी आ रहा है। अब देखते हैं आगे क्या फॉल्ट है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं अब्दुल्ला और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रीशियन। ये जो गाड़ी है टोयोटा लैंड क्रूज़र है, 2018 मॉडल है। अच्छा, गाड़ी रिकवरी पे आई है, वो देखें जी। अभी गाड़ी इधर उतारी है हमने, तो कस्टमर को पूछा जी क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर कह रहा है जी गाड़ी अचानक से बंद हुई है, उसके बाद गाड़ी क्रंक ही नहीं कर रही। पुश बटन वाली गाड़ी है ये, ठीक है। तो सबसे पहले हमें इस पर ब्रेक पे पाँव रखना है और इसको एक दफ़ा प्रेस करना है और दे देखेंगे स्विच ऑटोमेटिकली बंद हो गया। यहाँ पे इसको क्रंक करना चाहिए, क्रंक के बाद गाड़ी स्टार्ट होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ कन्फर्म हो गई। अब गाड़ी का स्विच ऑन कर लेना। ये स्विच ऑन हो रहा है इसका, ठीक है। इसके अंदर देखना है जी कोई लाइट वगैरह मिसिंग तो नहीं है। सबसे जो मेन चीज़ होती है इसमें देखने वाली, चेक इंजन की लाइट आ रही है कि नहीं। तो चेक इंजन की लाइट बिल्कुल सही है, इसमें आ रही है। और सेकंड में चेक करना होता है इसमें सिक्योरिटी की लाइट है। स्विच ऑन करने पे सिक्योरिटी की लाइट तो नहीं आ रही। सिक्योरिटी की लाइट आपकी स्विच ऑन पे अगर ब्लिंक करेगी या फिर स्टिल ऑन रहेगी तो फिर भी आपकी गाड़ी क्रंक नहीं करेगी, गाड़ी आपकी सिक्योरिटी में चली जाएगी, जिससे आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें एवरीथिंग ओके है। तो अब इसमें हमने चेक करना जी स्कैनर लगा के कि ये मैंने कनेक्ट किया हुआ है उसको। यहाँ से हम ऑटो सिलेक्शन में जाते हैं और चेक करते हैं जी इसमें कोई DTC आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो फिर पॉइंट टू पॉइंट हम चीज़ों को चेक करेंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा कि वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी। अगर आप मिस करेंगे आपको किसी चीज़ की सही तरीके से समझ नहीं आएगी। तो ये विन नंबर को रीड कर लिया इसने, यहाँ से ओके कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम जापान में जाते हैं, उनको सिलेक्ट किया, ठीक है। 18 मॉडल है, इसको सिलेक्ट कर लिया, यहाँ से यस कर दिया। यहाँ से हम डायग्नोसिस, यहाँ से ऑटो स्कैन, ठीक है। तो अब देखते हैं जी इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है। अच्छा, एक चीज़ मैंने आपको मिस कर दिया, बताया नहीं है। अगर आपकी गाड़ी क्रंक नहीं करती तो ये भी चीज़ आपने देखनी है, आपकी गाड़ी P पे, R पे, N पे, DA पे, S पे है, ठीक है। अगर आपकी गाड़ी N पे और P पे यहाँ पे शो करेगा तो फिर आपकी गाड़ी क्रंक करेगी, अदरवाइज़ नहीं करेगी। अगर आपकी गाड़ी गियर में रहेगी तो फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें ओके हैं। चेक इंजन की लाइट भी ओके है। ये देखें, गाड़ी को एक दफ़ा ब्रेक को दबाया, फिर एक दफ़ा ये प्रेस किया, स्विच बंद हो जाता। तो मतलब कि गाड़ी आगे पुश बटन आगे अपनी कमांड नहीं दे रहा, जिससे गाड़ी क्रंक नहीं कर रही। तो देखते हैं जी क्या फॉल्ट है। तो यहाँ पे इसको रोक लेते हैं। इंजन में एक फ़ॉल्ट आ रहा है, इसको हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से ओके करते हैं। ट्रबल कोड, ब्रेक स्विच AB कोरिलेशन, ठीक है। करंट में कोड आ रहा है P0504, करंट में कोड आ रहा है ब्रेक स्विच AB कोरिलेशन, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको क्लियर करते हैं। इरेज कोड, यस यस, ठीक है। कोड क्लियर हो गया, बैक आना है। फिर अब गाड़ी को हमने स्टार्ट करना है, ब्रेक पे पाँव रखना है। ले जी, सेम प्रॉब्लम है, पहले की तरह स्विच ऑन कर लेना फिर, ठीक है। लाइटें ऑन हो गई हैं, स्विच ऑन है। ट्रबल कोड, ये दोबारा कोड आ गया सेम पहले वाला, ठीक है। अब हमने बैक आना है, ठीक है। यहाँ से ABS में जाना सीधा, यहाँ से ABS का लाइव डाटा ओपन करना है। अब यहाँ से हमने देखना जी ब्रेक स्विच का जो सिग्नल है वो कहाँ पे है। ये आ गया स्टॉप लैंप स्विच, ठीक है। इसको सिलेक्ट किया, ये स्टॉप लैंप रिले, इसको भी सिलेक्ट किया। इसको मैं टॉप पे लेके आता हूँ। अब ये देखें जी दोनों चीज़ें ऑफ हैं। जैसे ही इसको मैं प्रेस करूँगा, ये प्रेस किया और यहाँ पे देखें जी ये ऑफ दिखा रहा है, ठीक है।
स्टॉप लैंप रिले भी ऑफ है, स्टॉप लैंप स्विच भी ऑफ है। ब्रेक दबाने पे ये दोनों चीज़ें यहाँ पे ऑन होनी चाहिए, ये ऑन नहीं हो रही, इसलिए हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अब मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हमने क्या चेक करना है। सबसे पहले ये देखें जी, ये ब्रेक स्विच है, इसकी टोटल 5 पिन वाला ग्रिप है। इसकी वायरिंग किस तरह चेक करनी है, सबसे पहले हम जाते हैं कारमैन एसटीडी में और वहाँ से इसकी वायरिंग को रीड करते हैं। रीड करने के बाद दोबारा यहाँ पे आते हैं और इसको चेक करते हैं। कारमैन एसटीडी को मैंने मोबाइल पे ओपन किया हुआ है। यहाँ से हमने पहले मॉडल सेलेक्ट करना है, ये 2018 है, ठीक है। यहाँ से आपने इंजन सेलेक्ट करना है, आपका इंजन कौन सा है, ठीक है। मेरा 1URF है, इसको सेलेक्ट, ये पेज आ गया सामने, इसको आपने ओपन कर लेना। ओपन करके अब यहाँ से आपने तलाश करना है जी ब्रेक स्विच कहाँ पे है आपका, ठीक है। ये जैसे ही आगे की तरफ करते जाएंगे तो यहाँ पे आपने 5 वायर वाला जो ब्रेक स्विच है उसकी वायरिंग का डायग्राम चेक करना। ये देखें ये लिखा हुआ है स्टॉप लैंप स्विच असेंबली, ठीक है। इसकी टोटल 5 पिनें दिखा रहा है, एक रेड है, एक पिंक वायर है, एक ब्लैक है, एक ब्लू है, एक वाइट में ब्लैक लाइन है, ठीक है। ये मैं सीधा करता हूँ और ये देखें लिखा हुआ है स्टॉप लाइट स्विच असेंबली, ठीक है। यहाँ से आपने चेक करना है जी कौन सी वायरें ECM में जा रही हैं और किस वायर में करंट आ रही है और किस वायर में ग्राउंड आ रहा है। तो सबसे पहले ये देखें 1 नंबर ब्लू और 5 नंबर ब्लैक वायर, ये दोनों वायर हमारी करंट की वायर है, एक इग्निशन की है और एक करंट की वायर है। और रेड कलर और पिंक वायर, ये दोनों वायरें ECM में जा रही हैं। और ECM की जो पिन है, एक पिन है हमारी 36, एक पिन है 35 और कनेक्टर है हमारा A, जो ECM का छोटा कनेक्टर होता है, ठीक है। एक स्टॉप लैंप का सिग्नल है और एक ग्राउंड का सिग्नल आता है। और जो हमारी वाइट कलर की वायर है वो सीधा ऊपर लिखा हुआ है ग्राउंड, ठीक है। अब देखते हैं जाके कौन सी वायर हमारी ख़राब है या जिसमें करंट नहीं आ रही, उसको क्लियर करते हैं। तो दोबारा मैं गाड़ी में आ गया हूँ। यहाँ पे देखें जी ये 5 पिन वाला कनेक्टर है, जिस तरह आपने वायरिंग का डायग्राम देखा है। इसके अंदर ब्लैक वायर और हमारी ब्लू वायर, ये एक इग्निशन की करंट है और एक 12 वोल्ट बैटरी की करंट है। और एक रेड और पिंक, ये दोनों ECM में जा रही हैं, 35 नंबर और 36 नंबर पिन A कनेक्टर में। और जो अंदर सेंटर में वाइट कलर की वायर है, ये हमारी ग्राउंड की वायर है। ये सारी चीज़ें चेक करते हैं सबसे पहले। अच्छा जी, ब्लैक कलर की जो वायर है उसके अंदर मैंने ये पिन लगाई हुई है और इग्निशन ऑन है। ये देखें जी, ये करंट आ रही है, जिस तरह वायरिंग का डायग्राम दिखा रहा था कि ये इग्निशन की करंट है। तो इग्निशन की करंट हमारी बिल्कुल ओके है, आ रही है। अब इसकी जो ब्लू वायर है उसको चेक करते हैं। ये देखें इसके अंदर पिन लगाई है, इसके अंदर डायरेक्ट बैटरी की 12 वोल्ट आएगी। और ये देखें जी, इसमें अंदर भी करंट आ रही है, मतलब हमारी इग्निशन की करंट भी आ रही है ब्लैक वायर में और ब्लू वायर में डायरेक्ट बैटरी की 12 वोल्ट भी आ रही है। तो ये रेड वायर पे मैंने एक प्रोग लगा दी है मल्टीमीटर की और मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये बीफ कर रहा है, 36 नंबर पिन पे मैंने लगाया हुआ है। ECM का ये देखें छोटा कनेक्टर है, 36 नंबर पिन है और रेड कलर की वायर। तो ये वायर भी यहाँ तक सही हो रही है। ये कंफर्म हो गया कि हमारी जो रेड वायर है ECM तक सही हो रही है, 36 नंबर पिन तक। अब ये पिंक कलर की जो वायर है इसके अंदर मैंने पिन लगाई है और वायर भी लगा दी है मल्टीमीटर की। आप देखते हैं जी इसकी ये बोलती है कि नहीं, ठीक है। ये देखें बीफ कर रहा है और यहाँ पे देखें ये मैं पिन मैंने आगे वाली पे लगाया है और मतलब कि दोनों वायरें जो ब्रेक शू से आ रही हैं वो दोनों यहाँ पे सही बोल रही हैं, ठीक है। ये वायरिंग का भी कंफर्म हो गया, वायरिंग भी हमारी ठीक हो गई, दोनों करंटें भी आ रही हैं और ग्राउंड भी आ रहा है। अब देखते हैं आगे क्या फॉल्ट है। गाड़ी का डैशबोर्ड जैसे ही ओपन किया है, फ्रंट पे ये देखें इसकी वायरिंग जली मिली है। तो जली क्यों मिली है, यहाँ पे लगी होती है स्टॉप लैंप कंट्रोल रिले असेंबली 4 पिन वाली, ठीक है। ये इसकी वायरें हैं, ये पूरी जल चुकी हैं। जलने की वजह है कि पहले रिले जली है, उसके बाद इसकी नीचे से वायरें जली हैं और शार्ट हुई हैं, जिससे गाड़ी क्रंक नहीं थी कर रही। तो ये सारी प्रॉब्लम थी। ये देखें अंदर से पिनें भी इसकी पूरी मेल्ट हो चुकी हैं और मेल्ट होने की वजह यही थी, पहले रिले शार्ट हुई है, शार्ट होने की वजह से नीचे से वायरें भी इसकी जल चुकी हैं। दूसरा कनेक्टर इसलिए लगाया हुआ है कि हम पिन आउट दे के इसको लगाते जाएं साथ साथ। और ये मैंने उतार के रखी है स्टॉप लैंप कंट्रोल असेंबली, ठीक है। ये इसका कलर होता है ग्रे और अंदर से देखें पूरी जल चुकी है। और इसके बाद फिर इसकी वायरें शार्ट हुई हैं, जिससे गाड़ी स्टार्ट नहीं थी हो रही। और इसकी लोकेशन भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरे पास एक न्यू पड़ी है,
نیو نہیں ہے، یوز والی ہے، لیکن اس کو لگا لیں گے ہم. اس کی لوکیشن آتی ہے یہاں پہ، یہ یہاں پہ لگی ہوتی ہے. اس کے لیے ڈیش بورڈ اوپن کرنا پڑتا ہے. اور اب کارمن ایس-ٹی-ڈی میں جا کے میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اس کی وائرنگ کا ڈائیگرام کس طرح آپ نے ریڈ کرنا ہے. تو یہ میں نے ABS میں جا کے اس کو نکالا ہے. یہ لکھا ہوا ہے اسٹاپ لائٹ کنٹرول ریلے اسمبلی. اس کی ٹوٹل 4 پنیں ہیں، ٹھیک ہے. 2 ریڈ وائر ہیں، ایک بلو ہے لائٹ بلو، اور ایک وائٹ وائر ہے، اس کے اندر بلو لائن ہے. جو 2 نمبر پن ہے STP، یہ اسٹاپ لیمپ کا سگنل یہاں پہ آتا ہے. جو ہمارا بریک سوئچ لگا ہوا ہے اس میں ایک ریڈ وائر ہے، بریک دبانے پہ یہاں سے کرنٹ نکل کے پہلے یہاں پہ آتی ہے. پھر اس کے بعد 4 نمبر پن گراؤنڈ ہے. 8 نمبر پن سے آؤٹ نکلے گی ریڈ وائر ہماری سیدھا جائے گی. یہ ریلے لگی ہے اسٹاپ لیمپ اوپن ریلے. یہ ہماری باہر والے فیوز بکسے میں 5 پن والی ریلے ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اس کی ڈائیگرام بھی آپ دیکھ لیں. اس طریقے سے آپ نے چیک کرنا ہے اس کو. اور جو بلو B+ لکھا ہوا ہے، یہ ڈائریکٹ بیٹری کی کرنٹ ہے، یہاں پہ بھی جا رہی ہے اور ہماری ریلے پہ بھی جا رہی ہے 5 نمبر پن پہ، ٹھیک ہے. یہ چیز کلیئر ہو گئی. اس طریقے سے آپ نے اس کو چیک بھی کرنا ہے. اب یہ ریلے کے فنکشن آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس میں 5 پنیں ہیں. 4 نمبر پن ہماری یہاں سے آ رہی ہے آؤٹ. 5 نمبر پن بھی ہماری بیٹری کی ہے جو ہماری بریک کنٹرول ریلے اسمبلی میں بھی جا رہی ہے. 1 نمبر پن کا بھی آپ کو فیوز ملے گا. یہ دیکھیں انجن اگنیشن نمبر 1 لکھا ہوا ہے. اس کے بعد نیچے 2 وائریں بچتی ہیں. یہ 2 وائریں آپ کی ABS میں جانی چاہیے. یہ دیکھیں یہ ہماری 16 نمبر اور 45 نمبر پن پہ، ٹھیک ہے. اسٹاپ 0 اسٹاپ 2 یہ ہمارا سکڈ کنٹرول ایشو ہے جس کو ہم اینٹی لاک بریک سسٹم کہتے ہیں ABS، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ نے وائرنگ بھی چیک کر لینی ہے. اب مسئلہ سارا گاڑی کے اندر اس کا تھا، یہ والا اسٹاپ لائٹ کنٹرول ریلے جل گئی تھی جس کی وجہ سے گاڑی سٹارٹ نہیں تھی ہو رہی، اور ABS میں سگنل نہیں تھا جا رہا، اور ECM میں بھی پرابلم آ رہی تھی. مطلب کہ یہ جو ہماری وائر ہے اسٹاپ والی 2 نمبر وائر، یہ ECM میں بھی جا رہی ہے اور یہاں پہ بھی آ رہی ہے، اور اس کے بعد سکڈ کنٹرول ECU میں بھی جا رہی ہے. تو اب جا کے اس کو کلیئر کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. تو وائرنگ کو ہم اچھے طریقے سے اس کے جوائنٹ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد اس کو ٹیپیں وغیرہ کریں گے. پھر اس کے بعد ڈیش بورڈ لگائیں گے. پھر اس کے بعد گاڑی سٹارٹ کریں گے. تو سب سے پہلے یہ چیز کلیئر کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. ریلے بھی لگا دیا اور اس کو آپ نے یہاں پہ اس طرح فکس کر دینا اوریجنل جگہ پہ. یہ اس کی لوکیشن ہے، پھر آپ ایک دفعہ دیکھ سکتے ہیں اور اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہ پرانی والی ہے اور نیچے جو گرین لگائی ہے وہ ہم نے نہیں لگائی ہے. گاڑی کا ڈیش بورڈ وغیرہ ہم نے ٹیمپریری لگا دیا ہے اور پورا فکس نہیں کیا. تو اب اندر بیٹھ کے میں آپ کو سٹارٹ کر کے دکھاتا ہوں. پہلے اس کا بریک سوئچ لگا لیتے ہیں. لگانے کے بعد پھر میں آپ کو چیک کرواتا ہوں کہ گاڑی سٹارٹ ہوتی ہے کہ نہیں. نہیں جی، گاڑی کے اندر بیٹھ گیا ہوں اور گاڑی کو کرنک کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی گاڑی ہماری سٹارٹ ہو گئی ہے الحمدللہ. جو فالٹ تھا میں نے آپ کو دکھا دیا. اب باہر چلتا ہوں اور آپ کو میں دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جی گاڑی سٹارٹ ہے اور کوئی اس میں وائبریشن نہیں ہے، کوئی مسنگ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. جو فالٹ تھا آپ کے سامنے میں نے آپ کو دکھا دیا. اندر چلتے ہیں ایک دفعہ پھر میں بند کرتا ہوں اور آپ کو سٹارٹ کر کے دکھاتا ہوں. گاڑی ریس بھی لے رہی ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، کوئی لائٹ نہیں آ رہی. گاڑی کو بند کرتے ہیں. تو گاڑی ہماری سٹارٹ ہو گئی ہے. میٹر کے اندر کوئی لائٹ نہیں آ رہی. ریس دیتا ہوں. یہ دیکھیں گاڑی ریس بھی لے رہی ہے. اب اس کا جو ڈیش بورڈ کی جو چیزیں رہ گئی ہیں یہ ساری فکس کر لیتے ہیں. تو ویڈیو اگر پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.